Hello and welcome to Darshan IAS. My name is Saurabh Gupta and I teach live philosophy optional for UPSC Civil Services. I teach ethics, integrity and aptitude, that is paper 4 for UPSC Civil Services, and essay paper, that is paper 1 for UPSC CSE mains exam. At Darshan IAS, you will get the complete guidance for UPSC philosophy optional and ethics paper 4 and essay paper. This is all about the guidance you are going to get at Darshan IAS, and apart from this, you will get the complete study material as well. Like, you will get the free notes, you can get the free notes, you can download the free notes from Darshan IAS, and you can get the complete strategy how to clear your philosophy paper with good marks, philosophy optional and essay paper, as well as your ethics, integrity and aptitude paper 4. So in this video, first of all, we will discuss what are the benefits of taking philosophy as an optional subject in UPSC Civil Services and State PCS exams. So the first and foremost, the benefit is we can see the highest average success rate, that is 7%, which is very high. Other subjects, like you can see the sociology, economics, public administration, you will see the average success rate of these subjects is below than 6%. It is 4%, 5% or 6% approx, but the average success rate of philosophy is 7%. The maximum gain marks, 327 out of 500. Mihir Patel, 2014, who has got rank 27. And the another point is many topper's choice. We can see the other Amir Khan, 2015 batch, he has secured the second rank. He has got the second rank, and many more rank holders, many more the toppers chosen philosophy as an optional, like rank 10, 11, 27 and so on. The biggest benefit of this subject is its shortest syllabus, which saves your time for revision for preparing for GS papers. Next, this is the static subject, no current section is here. You will have to study no current section for philosophy optional. It helps in your preparation for GS paper for ethics, integrity and aptitude. It helps you in various socio-political topics like democracy, equality, justice, etc. Logical subject. This is a logical subject that develops your logical thinking, which is very helpful for you to solve the problems in ethics paper, which is called case studies. You will have to solve the case studies in your ethics paper, and that is the paper 4. But also it will help you in your interview. They will give you a problem, you will have to provide the solution. It will give you the logical thinking so that you can solve these problems easily. Next, it helps you in GS paper 1, that is essay writing. The 10th benefit is it improves your writing skills and makes a candidate thoughtful, which helps in interview. Is it clear? So this is all about the benefits we get when we choose philosophy as an optional subject in our UPSC Civil Services exam. Now we will talk about the syllabus. What we have to study in the syllabus of philosophy optional. Every optional paper has two subjects. So here, the paper 1 is having history and problems of philosophy, Western philosophy and Indian schools of philosophy. Next, we have the paper 2, which has socio-political philosophy and philosophy of religion. This is all about the syllabus. Next.
Now we will talk about our first topic. And our first topic is Plato and Aristotle. This is the first topic of our part 1 of philosophy subject. In this subject, we have this topic that is Plato and Aristotle, in which we have to study the ideas, substance, form and matter, causation, actuality and potentiality. What are all these about? We have to study in this topic. Okay, so now we will start Plato's arguments in favor of ideas. What are the arguments given by Plato in favor of ideas? What are the ideas? आइडियाज क्या हैं, विचार क्या हैं, इनकी अब हम बात करने वाले हैं. और वो इनके सपोर्ट में, प्लेटो इनके सपोर्ट में, व्हाट डज ही से अबाउट द आइडियाज, व्हाट आर द आइडियाज एंड व्हाट आर्ग्यूमेंट्स ही गिव्स इन द फेवर ऑफ आइडियाज. ओके, ऑब्जेक्ट्स ऑफ वर्ल्ड आर पेरिशेबल एंड सब्जेक्ट टू चेंज. ओके, यानी कि प्लेटो ये कहता है कि दुनिया में जितना कुछ भी है, वट एवर वी हैव इन दिस वर्ल्ड, एवरीथिंग इज perishable and subject to change. Everything will change at some time. Next, he says, empirical knowledge is subject to change. Empirical means worldly. Empirical means worldly. Whatever we see physically in this world is subject to change. It is going to be changed as at one time. We cannot gain universal, untouchable and unchangeable knowledge. Why? We are here in this world which is changeable, and we are also ourselves changeable because we are also physical and we are also in this physical world, in this empirical world which is going to be changed at one time. So we are also going to be changed at one time and we are subject to decay as well. So how can we get the universal, untouchable and unchangeable knowledge? So this is not possible, said by Plato. Next, it has to be reminded of the ideas that are already present in it, which is possible through education. Plato says that ideas are those that are already present in it. Whatever we have, whatever we see, we do not see the things, we see the ideas. And whatever we see, it can be understood through two theories. And that two theories we will study further. Everything is already present in the soul by birth. Yani ki hum jab paida hote hain, when we come to this earth, when we get birth, everything means every knowledge is present in our soul, in our mind, in our psyche. Next, knowledge is recollection of past, and whatever knowledge we get in this world, that is the recollection of the past, which is said by Plato. This is the concept of ideas of Plato. Plato ये कहता है कि जो कुछ भी हम जानते हैं वो सब क्या है, वो कुछ भी फिजिकल नहीं है, दैट इज ऑल अबाउट आइडियाज. हम जो कुछ भी जानते हैं वो उसका आइडिया ही है. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू नो वट इज माई नेम, इफ यू से यू आर सौरभ गुप्ता, देन आई एम नॉट सौरभ गुप्ता, माई नेम इज सौरभ गुप्ता, एंड दैट सौरभ गुप्ता इज आइडिया, नॉट अ फिजिकल पर्सन, बिकॉज आई एम अ फिजिकल पर्सन हैज taken birth at this world at some time and who is going to decay at some time. But the idea of Saurabh Gupta is not going to be changed. It was before my birth and it will remain after my death. So the ideas are eternal, but the physical things, the empirical world, is perishable, in subject to change and subject to decay. This is all about the philosophy of ideas of Plato. Next, relation between the empirical world and whole and the world of ideas. What does Plato say about the relation between empirical world and the world of ideas? To explain the relation between ideas and the objects of the world, Plato propounded two theories. Ab ideas mein, और जो आपका एम्पिरिकल वर्ल्ड है, एम्पिरिकल मीन्स फिजिकल वर्ल्ड, व्हाटएवर सी अराउंड अस, व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन द टू,
we have to see the two theories given by Plato, and the first theory is called copy theory. A copy theory क्या कहती है? Ideas are original architects and worldly objects are their copies. यानी कि जो ideas हैं, जो विचार हैं, वो अपने आप में original architects हैं, लेकिन जो worldly objects हैं, यानी कि whatever we see in this empirical world physically are their copies only. For example, if you see those curtains behind me, अगर आप मेरे पीछे के पर्दे देखते हो, तो आप ये समझ लो कि जो पर्दे हैं वो पर्दे नहीं हैं. वो क्या है? वो पर्दों का आइडिया है जिसको आप पर्दों के थ्रू देखते हो, और जो पर्दे हैं उस आइडिया की कॉपी हैं. वो कॉपी इसलिए हैं क्योंकि जब ये पर्दे नहीं थे तब भी आइडिया जीवित था, और जब ये पर्दे खत्म हो जाएंगे उसके बाद भी पर्दों का आइडिया रहेगा, और उसी आइडिया की वजह से नए पर्दे फिर से प्रोड्यूस किए जाएंगे, जो कि एक टाइम पे फिर से खत्म हो जाएंगे, लेकिन पर्दों का जो कॉन्सेप्ट था, जो उसका आइडिया था, वो तब भी रहेगा. Is it clear? So, the ideas are eternal, yani ki jo ideas hain, eternal yani ki shashwat hain, jo na kabhi paida hote hain aur na hi kabhi marte hain. Lekin jo cheeze hain, jo unki copy hain, jo un ideas mein participate karti hain, wo kya hain? Wo eternal nahi hain, wo ek time pe khatam ho jati hain. Next, ab iska criticism kya hai? Isko kis tarike se criticize kiya gaya hai? Let us see it. If ideas are universal and worldly objects are particular, अगर ideas जो हैं वो universal हैं और जो worldly objects हैं वो particular हैं, अगर जो worldly objects हैं वो particular हैं, then how can individual things be copy of something universal? अब सोचने वाली बात ये है कि अगर जो ideas हैं वो universal हैं और जो चीजें worldly objects हैं वो क्या हैं? वो इंडिविजुअल जो थिंग्स हैं वो क्या हैं? वो पर्टिकुलर हैं. तो फिर जो पर्टिकुलर चीजें हैं वो किसी यूनिवर्सल चीज की कॉपी कैसे हो सकती हैं? इज इट क्लियर? ये क्या है? ये इसका क्रिटिसिज्म है. इधर बोथ आर पर्टिकुलर्स और बोथ आर यूनिवर्सल. या तो दोनों चीजें यूनिवर्सल हैं या फिर दोनों चीजें पर्टिकुलर हैं. या तो पर्दों का आइडिया और पर्दे दोनों ही यूनिवर्सल हैं, या फिर दोनों ही एक दूसरे के सामने पर्टिकुलर हैं. Is it clear? Next, if worldly objects are copies, then the world becomes completely unreal. But according to Plato, the world is both real and unreal. Then copy theory can be invalid. ठीक है? अब इस तरीके से हम इस criticism में देखते हैं कि अगर जो worldly objects हैं, वो सिर्फ और सिर्फ copy हैं, then the world becomes completely unreal. तो इस तरीके से जो world है, वो क्या हो गया? वो तो पूरी तरीके से अनरियल है, क्योंकि वो हमें क्या दिखाई देता है? वो सिर्फ हमें कॉपी के फॉर्म में ही तो दिखाई देता है. किसकी? आइडियाज की कॉपी के फॉर्म में. बट प्लेटो, अकॉर्डिंग टू प्लेटो, द वर्ल्ड इज बोथ रियल एंड अनरियल, देन द कॉपी थ्योरी कैन बी इनवैलिड. अब जो प्लेटो है वो ये कहता है कि जो वर्ल्ड है वो रियल भी है और अनरियल भी है. रियल इसलिए है क्योंकि वो कॉपी में पार्टिसिपेट करता है, यानी कि जो आइडियाज हैं वो उसमें पार्टिसिपेट करता है, इसलिए वो रियल है. अब क्योंकि वो अपने आप में कॉपी है, इसलिए वो अनरियल है. तो इस तरीके से जो कॉपी थ्योरी है वो क्या है? वो तो इनवैलिड हो जाएगी. ठीक है? क्योंकि ना तो वो रियल पे रहेगी ना ही वो अनरियल पे रहेगी. सो दिस थ्योरी कैन बी कॉल्ड इनवैलिड थ्योरी. इज इट क्लियर? नेक्स्ट, नाउ वी विल कम टू आवर नेक्स्ट थ्योरी, दैट इज पार्टिसिपेशन थ्योरी. ओके? एंड पार्टिसिपेशन थ्योरी टॉक्स अबाउट all particular objects participate in a universal idea, but no objects can be said to fully participate in idea. Ideas of equality. जैसे कि जितने भी particular objects हैं, अगर वो किसी universal में participate करते हैं, या फिर कोई ऐसा idea, but no object can be said to fully participate in idea. अब जैसे कि idea of equality. अब equality का जो idea है, वो उसमें हर चीज पार्टिसिपेट नहीं करती, क्योंकि हर चीज इक्वल नहीं होती. लेकिन इक्वलिटी का जो आइडिया है वो तो यूनिवर्सल है, लेकिन पर्टिकुलर जो चीजें हैं वो उसमें इक्वली पार्टिसिपेट नहीं करती. कुछ करता है, कुछ नहीं करता. इज इट क्लियर? फॉर एग्जाम्पल, अगर हम देखते हैं काऊ, काऊ का जो एक जनरल आइडिया है, काऊ का एक जनरल आइडिया है कि उसके एक पूंछ होती है, दो सींग होते हैं, और उसके चार पैर होते हैं, और वो हमें दूध देती है. तो ये क्या है? उसका पर्टिकुलर, उसका यूनिवर्सल आइडिया है. लेकिन जो
पर्टिकुलर गाय होती है वो हमेशा उस गाउ का पूरी तरीके से उसको फॉलो नहीं करती। हर गाय अलग अलग होती है, कोई काली होती है, कोई भूरी होती है, कोई छोटी होती है, कोई बड़ी होती है, किसी के सींग छोटे होते हैं, किसी के सींग बड़े होते हैं, लेकिन फिर भी वो कहलाती तो काऊ है ना। इसका मतलब ये है कि हर काऊ अपने आप में इक्वल नहीं है, हर काऊ अपने आप में इक्वल नहीं है, बट इक्वली पार्टिसिपेट करती है काउनेस के आइडिया में। तो इसका मतलब ये है कि काउनेस का जो आइडिया है, जो काउनेस का आइडिया है वो क्या है, वो इटर्नल है, लेकिन उसकी जो जितनी भी काउस हैं हमारे वर्ल्ड में वो सब की सब उस काउनेस के आइडिया में पार्टिसिपेट जरूर करते हैं। दिस इज कॉल्ड पार्टिसिपेशन थियोरी। अब इसका भी क्रिटिसिज्म है, इसका क्रिटिसिज्म क्या कहता है, इफ पर्टिकुलर रियली पार्टिसिपेट्स इन द यूनिवर्सल देन द पर्टिकुलर बिकम्स रियल, मोर ओवर पार्टिसिपेशन थियोरी इज वेग। क्लियर? अगर पर्टिकुलर जो है वो पार्टिसिपेट करता है यूनिवर्सल में, तो जो पर्टिकुलर है वो क्या बन जाएगा, वो भी रियल बन जाएगा, वो भी रियल बन जाएगा। तो इस तरीके से जो जो पार्टिसिपेशन थ्योरी है वो क्या हो जाती है, वो वेग हो जाती है। इज इट क्लियर? दैट इज अनावश्यक। नेक्स्ट, पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट्स आर चेंजेबल व्हाइल आइडियाज आरंट। यानी कि जो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट्स हैं वो चेंजेबल हैं, बट आइडियाज चेंजेबल नहीं है। देन हाउ कैन वी से दैट आइडियाज पार्टिसिपेट इन, सॉरी, द ऑब्जेक्ट्स, द पर्टिकुलर्स पार्टिसिपेट इन ideas. How can we say? For example, we have a cow and the cow is particular, but the cowness, the idea of cow is cowness and the cowness is universal and every cow participates in the idea of cow. But the cow, the particular, which is cow, is changeable because it is empirical. क्योंकि ये फिजिकल है, ये एम्पिरिकल है, ये तो चेंज होता है, लेकिन आइडियाज तो चेंज नहीं होते। देन हाउ कैन वी से दैट अ पर्टिकुलर पार्टिसिपेट्स इन एन इटर्नल आइडिया? वी कैन नॉट से। दिस कैन आल्सो बी कॉल्ड अ क्रिटिसिज्म। ओके, नेक्स्ट, एरिस्टोटल्स क्रिटिसिज्म थ्योरी ऑफ आइडियाज। अब एरिस्टोटल क्या कहता है? एरिस्टोटल इज द डिसाइपल ऑफ प्लेटो एंड ही is not totally agree with his teacher who is Plato. And what does he say? We will study this. Aristotle argues that there cannot be ideas in a transcendental world which with independence and eternal existence. Plato, जो Aristotle है वो ये कहता है कि जो ideas है वो transcendental world में नहीं रहते, वो नहीं रहते with independent and eternal existence, जो कि अपने आप में eternal हो और independent हो, वो इस बात को नहीं मानता जैसा कि प्लेटो ने कहा था। नो रिलेशन बिटवीन सच आइडियाज इन ट्रांसेंडेंटल वर्ल्ड एंड एम्पिरिकल वर्ल्ड एंड देयर इज नो रिलेशन बिटवीन द आइडियाज एंड दिस एम्पिरिकल वर्ल्ड व्हिच इज फिजिकल वर्ल्ड अराउंड अस एंड द आइडियाज दैट आर इन द ट्रांसेंडेंटल वर्ल्ड। देयर इज नो रिलेशन बिटवीन देम। आइडियाज आर सपोज टू बी इटर्नल और जो आइडियाज हैं उनको इटर्नल मानते हैं, चेंजलेस एंड स्टैटिक, देन हाउ कैन दे एक्सप्लेन द चेंजिंग डायनेमिक वर्ल्ड? अगर आइडियाज को हम इटर्नल मानते हैं, चेंजलेस मानते हैं, स्टैटिक मानते हैं, तो उन आइडियाज के बेस पे हम इस चेंजिंग और डायनेमिक वर्ल्ड को, जो कि हमेशा गतिशील है, उसको हम कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं? वी कैन नॉट डू। इज इट क्लियर? प्लेटो हिमसेल्फ पॉइंट्स आउट सम फ्लॉज इन हिज थ्योरी ऑफ आइडियाज इन हिज वर्क। प्लेटो अपने आप में अपने जो आइडियाज की थ्योरी है उसमें कई सारे फ्लॉज को प्रदर्शित करता है। इज इट क्लियर? नेक्स्ट, दिस इज कॉल्ड द क्रिटिसिज्म ऑफ एरिस्टोटल ऑन प्लेटोस आइडियाज। इज इट क्लियर? नेक्स्ट, नाउ वी हैव द वेरी इंपॉर्टेंट सेकेंड टॉपिक विच इज प्लेटो द एलेगरी ऑफ केव फ्रॉम द रिपब्लिक। ही हैज रिटन अ बुक विच इज कॉल्ड of which name is Republic, the Republic, in which he talks about the allegory of cave. And what is the allegory of cave? We are going to discuss this. And once you understand the what is the allegory of cave and the another topic that is going to be discussed in the next video, which is the divided line. Once you finish those two topics, you will get to know what is exactly ideas and forms and what is the difference between the knowledge and belief. Is it clear? Now,
let's start it. Plato realizes that the general run of humankind can think, can speak, etc. without any awareness of his realms of forms. The allegory of cave is supposed to explain this. अब प्लेटो ये कहता है कि जनरली लोग क्या करते हैं, वो कुछ सोचते हैं, कुछ बोलते हैं, बिना ये जाने कि फॉर्म्स की सच्चाई क्या है, आइडियाज की सच्चाई क्या है. द एलेगरी ऑफ केव इज सपोज टू एक्सप्लेन दिस. जो एलेगरी ऑफ केव है वो इसी बात को एक्सप्लेन करने की कोशिश करता है. हम अपने चारों तरफ बहुत सारी चीज़ें देखते हैं, क्या वो रियल हैं या नहीं, हम उनके बारे में कभी भी नहीं सोचते. अब क्योंकि हमने उनको अपनी आंखों से देखा है, हमने उनको सुना है, हमने उनको महसूस किया है, उनको टच किया है, अपने 5 सेंस ऑर्गन से हमने उनको अगर परसीव किया है, तो हम उनको सच मान लेते हैं. लेकिन क्या ये सच है? हमें बस यही जानना है, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द नॉलेज विच वी हैव गॉट थ्रू आर सेंस ऑर्गन्स एंड व्हाट इज द ट्रू नॉलेज. दिस इज द डिफरेंस विच इज एक्सप्लेन्ड इन दिस allegory of cave. So let us study this. In this allegory, Plato likens people untutored in the theory of forms to prisoners chained in a cave. अब प्लेटो ये कहता है कि एक गुफा है जिसमें बहुत सारे लोग, बहुत सारे कैदी बंधे पड़े हैं, unable to turn their heads, जो कि अपने सिर को पीछे नहीं घुमा सकते हैं, वो सिर्फ सामने ही देख सकते हैं क्योंकि वो जंजीरों में जकड़े पड़े हैं. ऑल दे कैन सी इज द वॉल ऑफ द केव. वो सिर्फ और सिर्फ गुफा की दीवार को देख सकते हैं और वो जकड़े इसलिए क्योंकि वो बचपन से जकड़े ही पड़े हैं. ऐसा नहीं उनको बाद में जकड़ दिया गया, वो हमेशा से जकड़े पड़े थे और उनको ये लगता है कि यही जीवन की सच्चाई है. और वो क्या कर सकते हैं? दे कैन ओनली सी द फ्रंट वॉल ऑफ द केव. वो सामने की दीवार जो है केव की उसको देख सकते हैं. बिहाइंड देम बर्न्स अ फायर. और उनके पीछे क्या होता है? उनके पीछे आग जलती है. बिटवीन द फायर एंड द प्रिजनर्स देयर इज पैरापेट. और फायर और प्रिजनर्स के बीच में एक पैरापेट होता है, यानी कि एक दीवार होती है अलोंग विच पपेटियर्स कैन वॉक, जिसके साथ साथ पपेटियर्स जो हैं वो चलती हैं. यानी कि उस पैरापेट जो होती है, यानी कि वो जो चार दीवारी है, उस चार दीवारी के पीछे से जो पपेटियर्स हैं, यानी कि जो कठपुतलियां हैं, वो चलती हैं. द पपेटियर्स हु आर बिहाइंड द प्रिजनर्स, जो कि प्रिजनर्स के पीछे हैं. पहले प्रिजनर्स हैं, प्रिजनर्स के सामने एक गुफा की दीवार है, उन प्रिजनर्स के पीछे एक चार दीवारी है, उस चार दीवारी के पीछे आग जलती है, उस चार दीवारी और आग के बीच में कुछ कठपुतलियां चलती हैं. अभी मैं एक पिक्चर दिखाऊंगा, उसमें सब कुछ आपको क्लियर हो जाएगा. इज इट क्लियर? नेक्स्ट, हु आर बिहाइंड द प्रिजनर्स Hold up puppets that cast shadows on the walls of the cave. और वो क्या करते हैं? उन puppeteers के हाथ में, उन जो puppets होते हैं, यानी कि जो कठपुतलियां हैं, उनके हाथ में कुछ ना कुछ चीजें होती हैं, जो कि उस दीवार के दूसरी साइड से ऐसे लेके जाती हैं आग के सामने से, लेकिन किसके पीछे से? लेकिन prisoners के पीछे से, ताकि उनकी जो shadow है वो उनको दीवार पे दिखाई देती है, क्योंकि जो prisoners हैं वो सिर्फ और सिर्फ शैडो को देख सकते हैं. द प्रिजनर्स आर अनेबल टू सी दीज पपेट्स. अब जो प्रिजनर्स हैं वो क्या कर सकते हैं? वो इन पपेट्स को नहीं देख सकते हैं. जो प्रिजनर्स हैं वो इन पपेट्स को नहीं देख सकते हैं. तो फिर क्या होता है? अब जब वो नहीं देख सकते हैं तो क्या होगा? अब उनको जो लगेगा, उनको जो कुछ भी दिखाई देगा, वो उसी को सच मान लेंगे. इज इट क्लियर? अब देखिए, अब क्या होता है? द रियल ऑब्जेक्ट्स दैट पास बिहाइंड देम. लेकिन जो रियल ऑब्जेक्ट है उनके पीछे से जाती हैं, लेकिन उनको नहीं पता. व्हाट द प्रिजनर्स सी एंड हियर आर शैडोज एंड द ऑब्जेक्ट्स दैट दे डू नॉट सी. अब क्या होता है? अब देखिए, ये सारा आपका एलेगरी ऑफ केव है, ये आपको गुफा दिखाई दे रही है, ठीक है. अब इस गुफा में क्या है? यहाँ पे ये जो प्रिजनर्स हैं ये चेन्ड हैं. अब इनके गर्दन हाथ सारे के सारे चेन में बांध दिए गए हैं. अब इनके पीछे क्या है? ये पैरापेट, यानी कि ये पीछे इनके ये दीवार है और इस दीवार के पीछे ये आग जल रही है. ये जो आग जल रही है, इसका इसका क्या होता है? इसकी रोशनी पड़ेगी इधर,
इसकी रोशनी पड़ेगी कहाँ पे? इसका इसकी लाइट पड़ेगी इस दीवार पे, इस गुफा की दीवार पे, जो कि ये प्रिजनर्स जो हैं वो डायरेक्टली देख सकते हैं। अब क्या होगा, इनके पीछे ये पपेट्स हैं, ये जो पपेट्स हैं ये क्या कर रहे हैं, ये कुछ रियल ऑब्जेक्ट्स जैसे कि ये खरगोश हो गया, ये हॉर्स हो गया, ये इंसान हो गया, ठीक है ना, इनको ये रियल ऑब्जेक्ट्स को लेके अपने हाथ में ये चलते हैं, ये यहां से ऐसे चलते हैं। जब ये चलते हैं तो क्या होता है, इनकी जो शैडो है वो इस दीवार पे बनती है, वो इस दीवार पे बनती है। तो ये जो यहाँ पे प्रिजनर्स बैठे हुए हैं, इनको क्या लगता है कि ये जो शैडो है ना, ये रियल है, ये रियल में हॉर्स है, ये रियल में हॉर्स है, इसको हॉर्स कहते हैं, और यही रियल में क्या है, यही रियल में रैबिट है, खरगोश है, ठीक है ना, या जो कुछ भी यहाँ से कास्ट किया जाता है, जो कुछ भी यहाँ पे दिखाया जाता है, प्रोजेक्ट किया जाता है, जैसे कि प्रोजेक्टर से किया जाता है, उसको ये रियल समझ लेते हैं। इनको नहीं पता कि रियल ऑब्जेक्ट्स तो हमारे पीछे हैं, क्योंकि ये पीछे मुड़ के देख ही नहीं सकते दीवार के पीछे, तो इनको ये लगता है कि यही रियलिटी है, जबकि रियलिटी कुछ और है जिसको ये देख ही नहीं सकते अपनी आंखों से, क्योंकि लाइट में तो इनको कुछ देखने के लिए अलाउड ही नहीं है। व्हाट दे कैन सी इज ओनली शैडो, यानी कि सिर्फ और सिर्फ वो शैडो देखते हैं, वो रियल ऑब्जेक्ट्स को नहीं देख पाते। फिर क्या होता है आगे देखते हैं। सच प्रिजनर्स वुड मिस्टेक अपियरेंस फॉर रियलिटी। अब ये जो प्रिजनर्स हैं, ये अपियरेंस को क्या समझ लेंगे, ये अपियरेंस को ही रियलिटी समझ लेंगे। अब इनको जो शेडो दिखाई दी, इसको रियलिटी समझ लेंगे। दे वुड थिंक द थिंग्स दे सी ऑन द वॉल द शेडोज वर रियल एंड दे नो नथिंग ऑफ द रियल कॉज ऑफ दिस ऑफ द शेडो। अब उनको ये लगता है कि जो शेडो दिखाई दे रही है वो रियल है, और इसका जो कॉज है उसके बारे में तो वो जानते ही नहीं है, जो कि रियलिटी है। Is it clear? When the prisoners talk, जब prisoners बात करते हैं, they are, what are they talking about? तो वो बात क्या करते हैं? H is an object, a book, let us say, यानी कि एक व्यक्ति बात करता है कि ये जो चीज है, certain thing है, ये क्या है? ये कोई object है, चलो इसको हम book मान लेते हैं, ये book है, क्योंकि उसने पीछे से book को cast किया है। तो उनको ये लगता है कि whether this is a book is carried past behind them, क्योंकि उनके पीछे से ले जाई जा रही है, and it casts a shadow on the wall, क्योंकि जब उनके पीछे रोशनी डाली जाएगी, रोशनी में उस शेडो को दिखाया जाएगा जो कि बुक की होगी, तो उनको ये लगेगा कि ये रियल बुक है, ठीक है। व्हाट अ प्रिजनर सेज, अब जो प्रिजनर है वो ये कहता है आई सी ए बुक, बट व्हाट इज ही टॉकिंग अबाउट, अब वो क्या बात कर रहा है, हमें ये देखना है। ही थिंक्स ही इज टॉकिंग अबाउट अ बुक, अब उसको ये लगता है कि वो एक बुक के बारे में बात कर रहा है, बट ही इज रियली टॉकिंग अबाउट अ शैडो, लेकिन वो रियल में क्या कर रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ शैडो की बात कर रहा है, वो बुक की बात नहीं कर रहा है। बट ही यूजेस द वर्ड बुक, व्हाट डज दैट रेफर टू, लेकिन जो वो वर्ड को यूज करता है वो वर्ड क्या है, वो वर्ड तो बुक ही है ना, तो उस बुक जो वर्ड है बुक, उसका मतलब क्या है, हमें ये समझना है। इफ अ बिजनेस सेज दैट्स अ बुक, ही थिंक्स दैट द वर्ड बुक रिफर्स टू द वेरी थिंग इज लुकिंग बट एट द बट ही वुड बी रॉन्ग। अब जब वो उस वर्ड बुक का यूज करता है तो उसका मतलब वो समझता है जिसको वो शेडो में देखता है, लेकिन वो गलत है। क्यों? क्योंकि ही इज ओनली लुकिंग एट अ शेडो, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ शेडो को देख रहा है। द रियल रेफरेंस ऑफ द वर्ड बुक ही कैन नॉट सी, क्योंकि जो रियल रेफरेंस ऑफ द बुक है उसको वो देख ही नहीं सकता, जो कि उसके पीछे से निकाली जा रही है, जिसको कास्ट किया जाता है, जिसको प्रोजेक्ट किया जा रहा है। टू सी इट ही वुड हैव टू टर्न हिज हेड अराउंड, और इसको देखने के लिए उसको अपना सिर पीछे करना पड़ेगा, जो कि वो कर नहीं सकता है, क्योंकि वो चेंड है। प्लेटोस पॉइंट, इन जनरल द जनरल टर्म्स ऑफ अ लैंग्वेज आर नॉट नेम्स ऑफ द फिजिकल ऑब्जेक्ट्स दैट वी कैन सी, यानी कि प्लेटो ये कहता है कि जो जनरल नेम्स होते हैं हमारी लैंग्वेज में चीजों के, वो नाम नहीं होते उन फिजिकल चीजों की, दे आर एक्चुअली नेम्स ऑफ थिंग्स दैट वी कैन नॉट सी, बल्कि वो उन चीजों के नाम होते हैं जिनको हम देख नहीं सकते। इज इट क्लियर? फॉर एग्जाम्पल, इफ आई शो यू दिस थिंग, यू विल से, आई आस्क यू व्हाट इज दिस, यू विल से दिस इज अ स्केल, बट द वर्ड यू यूज स्केल इज नॉट मेड फॉर दिस थिंग दैट यू हैव सीन जस्ट नाउ, बट that idea that you cannot see, the idea in which this scale participates or this scale is the copy of that idea, is it clear? यानी कि आपने जो word use किया है scale, वो scale इस
फिजिकल चीज के लिए नहीं यूज होगा, बल्कि उस आइडिया के लिए यूज होगा जिस आइडिया में ये स्केल पार्टिसिपेट करता है या फिर ये उसकी कॉपी है. इज इट क्लियर? नेक्स्ट, दे आर एक्चुअली नेम्स ऑफ थिंग्स दैट वी कैन नॉट सी. और आइडिया जो है स्केल का, उसको हम देख नहीं सकते हैं. हम सिर्फ और सिर्फ चीजों को देख सकते हैं जो कि उन आइडियाज में पार्टिसिपेट करती हैं. ठीक है ना? चलिए, थिंग्स दैट वी कैन ओनली ग्रास्प विद द माइंड, यानी कि सिर्फ चीजें जिनको हम सिर्फ माइंड से समझ सकते हैं. हेंस द प्रिजनर्स आर रिलीज व्हेन द व्हेन, यहाँ पे कुछ टाइपिंग एरर है. व्हेन द प्रिजनर्स आर रिलीज, यानी कि जब प्रिजनर्स रिलीज होते हैं, जब उन छूट जाते हैं, दे कैन टर्न देयर हेड, तब वो अपने सिर को घुमा सकते हैं एंड सी द रियल ऑब्जेक्ट, फिर वो रियल ऑब्जेक्ट्स को देख सकते हैं. देन दे रियलाइज देयर एरर, तब उनको अपनी गलती का एहसास होता है. व्हाट कैन वी डू एट दैट इज एनालॉगस टू टर्निंग आवर हेड्स एंड सीइंग द कॉजेस ऑफ शेडो. फिर क्या होता है, फिर हम ये जान सकते हैं कि उन शेडोज को कैसे बनाया गया होगा. वी कैन कम अप टू ग्रैप द फॉर्म्स विद आर माइंड, और फिर हम उन फॉर्म्स को अपने माइंड से ग्रैप कर सकते हैं. एंड दैट फॉर्म्स आर आइडियाज, दैट इज इटर्नल एंड सब्सटेंसेस एंड द अल्टीमेट रियालिटी. नेक्स्ट, प्लेटोज एम इन दिस इन द रिपब्लिक इज टू डिस्क्राइब वॉट इज नेसेसरी फॉर अस टू अचीव दिस रिफ्लेक्टिव अंडरस्टैंडिंग. प्लेटो अपनी जो बुक है उसमें ये बताता है कि अब रिफ्लेक्टिव अंडरस्टैंडिंग के थ्रू हमारे लिए क्या जरूरी है समझना, उसकी बात करता है. सो इवन विदाउट इट, इट रिमेन्स ट्रू दैट आर वेरी एबिलिटी टू थिंक एंड टू स्पीक डिपेंड्स ऑन द फॉर्म्स फॉर द टर्म्स ऑफ लैंग्वेज वी गेट देयर नेम्स वी गेट देयर मीनिंग बाई नेमिंग बाई नेमिंग द फॉर्म्स दैट द ऑब्जेक्ट्स वी परसीव पार्टिसिपेट इन. यानी कि हमें क्या करना है, हमें सिर्फ और सिर्फ उन चीजों को जानना है, बल्कि उन चीजों के आइडियाज को जानना है जिनमें वो चीजें पार्टिसिपेट कर रही हैं, सो दैट वी कैन नो द थिंग्स रियल इन रियलिटी, कि उनकी रियलिटी क्या है. नेक्स्ट, द प्रिजनर्स मे लर्न व्हाट अ बुक इज बाय देयर एक्सपीरियंस विद शैडो ऑफ बुक्स. यानी कि जो प्रिजनर है वो क्या करेगा, वो एक बुक को कैसे समझेगा, सिर्फ उसके शैडो से. बट दे वुड बी मिस्टेकन इफ दे थॉट दैट द वर्ड बुक रिफर्स टू समथिंग दैट एनी ऑफ देम हैज एवर सीन. ठीक है, लेकिन ये गलती तब करेगा जब उसको ये लगेगा ये जो वर्ड बुक है ये इस शैडो के लिए रेफर किया जा रहा है. यानी कि हम रियल लाइफ में ऐसा ही करते हैं, हम उन प्रिजनर्स की तरह ही हैं. हमें ये लगता है कि हमें जो दिखाई देता है वो रियल है, बट ऐसा नहीं है. हमें जो दिखाई देता है वो रियल नहीं है, रियल वो है दैट वी कैन नॉट सी थ्रू आवर सेंस ऑर्गन्स. हम जिसको अपने सेंस ऑर्गन से नहीं देख सकते, रियलिटी वो होती है जो कि जिसमें ये एम्पिरिकल वर्ल्ड की सारी चीजें पार्टिसिपेट करती हैं या फिर उसकी कॉपी है. नेक्स्ट, लाइकवाइज वी मे एक्वायर कॉन्सेप्ट बाय आवर परसेप्चुअल एक्सपीरियंस ऑफ फिजिकल ऑब्जेक्ट्स, बट वी वुड बी मिस्टेकन इफ वी थॉट दैट द कॉन्सेप्ट्स That we grasp were on the same level as the things we perceive. ठीक है, और ऐसा ही होता है कि जब हम किसी भी चीज को अपने आंखों से परसीव करते हैं तो हमें ये लगता है कि वो चीज रियल है, लेकिन ऐसा होता नहीं है. रियलिटी तो उसके पीछे होती है जिसको हम देख नहीं सकते. नेक्स्ट, the allegory meaning. In the next chapter of the Republic, Socrates explains what he learned, that the cave represents the world and the world of life, which is revealed to us only through the sense of sight. The ascent out of the cave is the journey of the soul into the region of the intelligible. यानी कि प्लेटो ये कहता है कि जब हम उस केव से बाहर आते हैं तो वो एक जर्नी होती है, लेकिन वो जर्नी किसकी है, दैट द जर्नी इज ऑफ आर सोल. वो जो जर्नी है वो हमारी आत्मा की जर्नी है जो कि अंधकार से प्रकाश की ओर आती है. यानी कि वो जो जर्नी है वो इग्नोरेंस से नॉलेज की तरफ आती है. The path to enlightenment is painful and arduous, says Plato, and requires that we make four stages in our development. और जो प्लेटो है वो ये कहता है कि ये जो enlightenment का जो process है वो बहुत ही painful होता है और इसमें चार stages होती हैं development की.
और वो चार स्टेजेस क्या है? द फर्स्ट इज इम्प्रिजनमेंट इन द केव, दैट इज इमेजिनरी वर्ल्ड, यानी कि हम जो कुछ भी इमेजिन कर लेते हैं अपने आप से, दैट इज इम्प्रिजनमेंट इन द केव. नेक्स्ट, रिलीज फ्रॉम चेंज, यानी कि द रियल सेंशुअल वर्ल्ड, यानी कि जब हम रियल सेंशुअल वर्ल्ड को जान जाते हैं तो उसको उससे किस तरीके से उसने एलिगरी दी है कि रिलीज फ्रॉम चेंज, यानी कि अब हम उस उन चेंज से आजाद हो चुके हैं. फिर हम आगे बढ़ते हैं, द वर्ल्ड ऑफ आइडियाज, यानी कि असेंट आउट ऑफ द केव, यानी कि अब हम क्या होते हैं, हम उस गुफा से ही बाहर आ जाते हैं, यानी कि अब हम कहाँ एंटर करते हैं, नाउ वी एंटर द वर्ल्ड ऑफ आइडियाज. नेक्स्ट, लेटिंग देम नो अबाउट आइडियाज, यानी कि द वे बैक टू हेल्प आर फेलोज. फिर हम वापस गुफा में जाते हैं और जो हमारे साथी जो प्रिजनर्स थे उनको हम हेल्प करते हैं, लेटिंग देम नो अबाउट आइडियाज, और उनको हम आइडियाज के बारे में बताते हैं. नेक्स्ट, अब हम एक एक चीजों को, जितनी भी चीजें थी उस गुफा के अंदर, उस केव के अंदर, उनका एनालिसिस करेंगे. फर्स्ट, द केव. इन प्लेटोस थ्योरी द केव रिप्रेजेंट्स पीपल हु बिलीव दैट नॉलेज कम्स फ्रॉम व्हाट वी सी एंड हियर इन द वर्ल्ड. यानी कि केव का मतलब यह है कि हम दुनिया में जो कुछ भी देखते हैं वो एक केव के जैसा होता है, कि जैसा कि उन प्रिजनर्स को ये लगता है कि हम जो कुछ भी देख रहे हैं इस गुफा में वो रियल है, जबकि वो रियल नहीं होता है. एम्पिरिकल एविडेंस, यानी कि वो क्या है, वो सिर्फ और सिर्फ एम्पिरिकल एविडेंस है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ वो भौतिक जगत है जिसको हम अपने सेंस एक्सपीरियंस से जज करते हैं, सेंस एक्सपीरियंस से उसको हम समझते हैं. द केव शोज दैट बिलीवर्स ऑफ एम्पिरिकल नॉलेज आर ट्रैप्ड इन अ केव ऑफ मिसअंडरस्टैंडिंग, यानी कि हम जब मिसअंडरस्टूड करते हैं किसी भी चीज को, दैट इज ओनली अ केव एंड वी आर ट्रैप्ड इन द केव. इज इट क्लियर? नेक्स्ट, द शैडो. अब शैडो क्या है, जिस शैडो को हम देखते हैं केव के अंदर. द शैडोज रिप्रेजेंट द परसेप्शन ऑफ दोज हु बिलीव एम्पिरिकल एविडेंस इंश्योर्स नॉलेज. अब अगर हम उस गुफा के अंदर चेन में बंधे हुए पड़े हैं और वो शेडोज में हमें अगर रियल ऑब्जेक्ट्स दिखाई दे रही हैं, तो इसका मतलब ये है कि हम अपनी रियल लाइफ में कर क्या रहे हैं. व्हाट वी सी इन आवर रियल लाइफ इन द एम्पिरिकल वर्ल्ड, इन द फिजिकल वर्ल्ड, एंड वी कंसिडर देम एज अ रियलिटी, दिस इज कॉल्ड वी आर कंसिडरिंग द रियल ऑब्जेक्ट्स टू द शेडोज. नेक्स्ट, इफ यू बिलीव दैट व्हाट यू सी शुड बी टेकन एज ट्रुथ, then you are merely seeing a shadow of truth. अगर आपको ये लगता है कि आप इन सारी चीजों को real समझ रहे हो, if you believe that what you see should be taken as truth, अगर आपको ये लगता है कि आपने जो कुछ भी देखा है उसको हम सच मानेंगे, then you are merely seeing a shadow of the truth. तो फिर सिर्फ और सिर्फ आप एक सच्चाई का shadow देख रहे हो, आप सच्चाई को नहीं देख पा रहे हो, आप सिर्फ और सिर्फ उसकी प्रतिछाया यानी कि परछाई देखते हो. नेक्स्ट, द स्केप. अब स्केप क्या है, द स्केप प्रिजनर रिप्रेजेंट द फिलोसोफर. अब स्केप प्रिजनर कौन है, अब जो स्केप प्रिजनर है वो कौन है, वो फिलोसोफर है, हु सीक्स नॉलेज आउटसाइड द केव एंड आउटसाइड द सेंसेस. अब उसको नॉलेज कहाँ मिलती है, केव के बाहर जब वो निकलता है तो उसको जो नॉलेज मिलती है, दैट इज कॉल्ड फिलोसोफर, द वन हु स्केप द केव हैज गॉन आउट द केव. Is it clear? And he is called the philosopher. Next, the sun. अब हमने जो allegory of cave का हमने जो फोटो देखी थी उसमें हमने देखा था बाहर सन भी था, ठीक है. अब सन क्या है, सन रिप्रेजेंट्स फिलोसॉफिकल ट्रुथ एंड नॉलेज. अभी तक हम जो चीजें देख रहे थे, जो पीछे आग जल रही थी उसकी शैडो में देख रहे थे, लेकिन जब हम सूरज की रोशनी में सारी चीजें देखेंगे तो हमें सच्चाई पता चलेगी. जब हम सूरज की रोशनी में देखते हैं आकाश, बादल, पानी, झरने, पक्षी, घास फूस, इंसान, तब हमें पता चलता है कि ये रियलिटी है. आग में जलती हुई चीजों को अगर शेडो में देखते हैं तो वो रियलिटी नहीं है, सूरज की रोशनी में जब हम देखते हैं तो वो रियलिटी है. हिज इंटेलेक्चुअल जर्नी. अब उसकी इंटेलेक्चुअल जर्नी क्या है, रिप्रेजेंट्स अ फिलोसोफर जर्नी व्हेन फाइंडिंग ट्रुथ एंड विजन. यानी कि एक जो फिलोसोफर होता है जब वो अपनी जर्नी पे निकलता है किसी भी ट्रुथ को फाइंड आउट करने के लिए, दैट इज कॉल्ड हिज इंटेलेक्चुअल जर्नी. नेक्स्ट, द रिटर्न. द रिटर्न क्या है, द अदर्स प्रिजनर्स रिएक्शन टू द एस्केपी रिटर्निंग रिप्रेजेंट्स दैट पीपल आर स्केयर्ड ऑफ नोइंग फिलोसॉफिकल ट्रुथ्स एंड डू नॉट ट्रस्ट द फिलोसोफर्स. और यही होता है फिलोसोफर्स के साथ में, क्योंकि फिलोसोफर्स होते हैं एनलाइटेंड, उनको पता होती है रियालिटी, वो जानते हैं रियालिटी, लेकिन जब भी वो आम लोगों को जो कि प्रिजनर्स हैं,
ठीक है, उनको जब भी वो ज्ञान की बात बताते हैं, नॉलेज की बात बोलते हैं, तो वो उनसे डरते हैं, तब वो फिलोसोफर्स से डरते हैं और ये समझते हैं पता नहीं ये कौन है, ये पागल है कौन है, इससे हमें बचना चाहिए, इससे हम बात नहीं करेंगे। इज इट क्लियर? और ऐसा ही होता है, जब भी कोई ज्ञान की बात करता है तो लोगों को वो अच्छी नहीं लगती है और वो उससे बचने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट कंक्लूजन, अब इसका क्या कंक्लूजन है? प्लेटो अपीयर्स टू बी सजेस्टिंग दैट वी नीड टू फोर्स आवरसेल्फ्स टू वांट टू लर्न अबाउट द ट्रूथ। हमें क्या करना चाहिए? हमें सच्चाई को जानने का प्रयास करना चाहिए। सीकिंग नॉलेज इज नॉट अ काउस जर्नी, इट इज अ स्ट्रगल। यानी कि नॉलेज को सीख करना एक काउ की जर्नी नहीं है, बट कि ये एक स्ट्रगल है। एंड वंस यू सी द वर्ल्ड डिफरेंटली यू कैन नॉट गो बैक। और एक बार अगर आपने वर्ल्ड को डिफरेंट तरीके से देख लिया तो आप वापस कभी नहीं जाओगे। फॉर एग्जाम्पल, व्हेन द प्रिजनर टर्न्ड अराउंड ही रियलाइजेस दैट द शैडो ऑन द वॉल वर लेस रियल देन द ऑब्जेक्ट्स इन द बैक दैट वर कास्टिंग द शैडोज। व्हाट ही थॉट वॉज रियल ऑल हिज लाइफ वॉज मेरली एन इल्यूजन। यानी कि जब वो सूरज की रोशनी में चीजों को देखता है तब उसको पता चलता है कि मेरी लाइफ तो सिर्फ एक भ्रम था। द प्रिजनर्स डिड नॉट क्वेश्चन हिज बिलीव अबाउट द शेडोज ऑन द वॉल। यानी कि जो प्रिजनर है वो क्या करता है, वो जो शेडो ऑफ द वॉल थी उसपे क्वेश्चन, उसके जो बिलीव था उस पर क्वेश्चन नहीं करता है। ही वुड नेवर हैव डिस्कवर्ड द ट्रूथ। अगर वो जो शेडो थी अगर उसके ऊपर वो क्वेश्चन नहीं करता तो कभी भी उसको ट्रुथ पता नहीं चलता। यानी कि मेरे पीछे ये जो टंगे हुए हैं ये पर्दे ही हैं। अगर आप कहते हो हाँ पर्दे हैं, अगर मैं इस पे शक नहीं करूंगा, अगर मैं इसके ऊपर क्वेश्चन अराइज नहीं करूंगा, तो फिर मैं ये जानने की कभी भी कोशिश नहीं कर पाऊंगा कि सच में ये पर्दे ही हैं। अगर मैं कोशिश करूंगा तो फिर मैं ये जान भी जाऊंगा, फिर मैं कोशिश करूंगा, फिर मैं उठूंगा अपने चेयर से और इसको देखूंगा कि ये क्या है। इज इट क्लियर? अपनी चेयर से उठूंगा यानी कि मैं उन जंजीरों को तोड़ के गुफा से बाहर निकलूंगा और मैं फिर रियलिटी को जानूंगा। प्लेटो बिलीव्स दैट क्रिटिकल थिंकिंग इज वाइटल इन एजुकेशन। और प्लेटो कहता है क्रिटिकल थिंकिंग बहुत जरूरी है एजुकेशन में। व्हेन यू ट्राई टू टेल अदर्स अबाउट द ट्रुथ दे विल नॉट एक्सेप्ट इट एज पीपल आर ऑफन हैप्पी इन देयर इग्नोरेंस। जब भी आप लोगों को बताते हैं कुछ भी रियलिटी उनको अच्छा नहीं लगता क्योंकि वो अपने भ्रम में ही खुश हैं, अपने जो अंधकार है किसका, अज्ञानता का, वो उसी में खुश हैं। उनको अच्छा नहीं लगता अगर आप उनको नॉलेज की बात बोलते हैं। इन द एलेगरी ऑफ केव द प्रिजनर हैड टू बी फोर्स्ड टू लर्न एट टाइम्स। यानी कि एलेगरी ऑफ केव में जो प्रिजनर है उसको कई बार फोर्स किया जाएगा सीखने के लिए। For Plato's education in any form requires resistance and with resistance comes force. यानी कि जब भी resistance आएगा और resistance में force होता है और आपको ज्ञान के लिए अपने आप को क्या करना पड़ेगा, उस चीज के लिए मोटिवेट करना ही पड़ेगा कि मुझे ज्ञान चाहिए ही चाहिए। In a way Plato manipulates the reader as he implies that we are prisoners, however we believe that we are not prisoners. हालांकि हमें ऐसा लगता है कि हम prisoner नहीं हैं, लेकिन real में हम prisoners ही हैं। Plato के according, this makes us want to learn and search for the truth. और यही हमें बनाता है कि हमें सच्चाई की खोज में निकलना चाहिए। It is easier not to challenge ourselves. और ये हमारे लिए बहुत easy होता है कि हम अपने आप को challenge ना करें and not be challenged by others, और दूसरों से भी challenge ना हो। It is easier to just sit there and watch the puppet show. ये बहुत ईजी होता है कि हम आराम से बैठ जाएं और puppets का जो शो चल रहा है उसको हम देखें and not question your beliefs, और अपने beliefs को question ना करें। It is difficult to turn around, और बहुत मुश्किल होता है कि आप पीछे मुड़ के देखो। However, the reward of making that journey are great. हालांकि अगर आप उस जर्नी को बनाते हो, अगर आप उस जर्नी को करते हो, तो उसका जो रिवॉर्ड है वो सच में ग्रेट है। एज द एलेगरी ऑफ केव टेल्स अस, जैसा कि एलेगरी ऑफ केव हमें बताता है। नेक्स्ट, फॉर प्लेटो एजुकेशन इज पर्सनल। And it is the transition from darkness to light. अब प्लेटो ये कहता है कि जो एजुकेशन है वो पर्सनल है और ये ट्रांजिशन है कहाँ, डार्कनेस टू लाइट। डार्कनेस क्या है? डार्कनेस इज आर इग्नोरेंस एंड लाइट इज आर नॉलेज।
ठीक है, यानी कि अंधकार से प्रकाश तक का ये सफर है, वेयर लाइट रिप्रेजेंट्स नॉलेज एंड ट्रुथ, जहां पे जो लाइट है वो किसको रिप्रेजेंट करती है, नॉलेज और ट्रुथ को। ही बिलीव्स एवरी वन इज कैपेबल ऑफ लर्निंग, वो ये मानता है कि हर व्यक्ति अपने आप में कैपेबल है लर्निंग के लिए। बट इट इज डाउन टू वेदर द पर्सन डिजायर्स टू लर्न और नॉट, लेकिन ये डिपेंड करता है कि वो सच में लर्न करना चाहता भी है या नहीं। द पीपल इन द केव needed to desire an education with their whole body and soul. Thus, education is the formation of character which involves turning around of the soul. इसका मतलब ये है कि हर व्यक्ति जो कि केव में है उसको क्या करना चाहिए, उसको कोशिश करनी चाहिए कि वो क्या करे, अपने सिर को घुमाने की कोशिश करे, which means he should try to get the real knowledge, and this try of getting the real knowledge that involves टर्निंग अराउंड ऑफ द सोल, यानी कि आपकी आत्मा का ये जर्नी होगी जब आपकी आत्मा उस डार्कनेस से लाइट की तरफ जाएगी। नेक्स्ट, अब हम इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं, इन टॉपिक्स के बेस पे कितने हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हैं। अब जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे, 2019 में ही ये क्वेश्चन आया है, व्हाट डज प्लेटो वांट टू प्रूव विद हिज एलेगरी ऑफ केव। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि प्लेटो अपनी एलेगरी ऑफ केव से क्या प्रूव करना चाहता है। अभी जो मैंने आपको पढ़ाया, आप आराम से बता सकते हैं कि प्लेटो अपनी एलेगरी ऑफ केव से ये प्रूव करना चाहता है दैट द empirical world what we see is not real but the reality is behind it that we cannot see through our sense organs and what we see in this empirical world or physical world is merely the copy and it participates in the real world that we cannot see through our sense organs. Is it clear? This is what Plato wants to prove with his allegory of cave. Next is the relation between the idea and the world of discourse as discussed by Plato logically consistent. Discuss Aristotle's view regarding this and also give arguments in favor of your answer. This is the question that has come in 2019 and it is of 15 marks. And this question you will have to give the answer, that is the relation between the idea and the world as discussed by Plato logically consistent. Ab dekhiye, world aur ideas ke beech mein jo relation hai, kya wo consistent hai? अब प्लेटो ने ये कहा था कि जो वर्ल्ड है और जो आइडियाज का जो रिलेशन है वो कैसा है, वो कैसा है, वो एक दूसरे से रिलेटेड है, वो एक दूसरे से रिलेटेड है। क्यों? क्योंकि जो वर्ल्ड है वो एम्पिरिकल है और जो आइडियाज हैं वो ट्रांसेंडेंटल हैं, और एम्पिरिकल वर्ल्ड ट्रांसेंडेंटल आइडियाज में पार्टिसिपेट करता है क्योंकि वो उसकी कॉपी है। ये कौन कहता है? ये प्लेटो कहता है। बट डिस्कस एरिस्टोटल्स व्यू रिगार्डिंग दिस, अब इस पे एरिस्टोटल क्या कहता है? एरिस्टोटल ने ये कहा था कि जो आइडियाज हैं वो ट्रांसेंडेंटल वर्ल्ड में नहीं रहते, वो इमैनेंट हैं थिंग्स में, यानी कि थिंग्स में ही वो इमैनेंट हैं, वो अलग नहीं रहते हैं। एंड इट ऑल्सो गिव्स आर्ग्यूमेंट्स इन फेवर ऑफ योर आंसर, और आपको यही आर्ग्यूमेंट देना है कि प्लेटो ये कहता है कि एवरीथिंग वट एवर वी सी इन दिस एम्पिरिकल वर्ल्ड और फिजिकल वर्ल्ड इज द कॉपी ऑफ द रियल आइडियाज, एंड द आइडियाज आर ट्रांसेंडेंटल सब्सटेंस अल्टीमेट रियलिटी दैट आर ट्रांसेंडेंटल। बट एरिस्टोटल सेज दैट द thin the forms and ideas are not transcendental but they are immanent in the things that we see in the empirical world. Okay, next, now question number 3, explain Plato's theory of forms, does it entail a kind of essentialism? Discuss. This is the question that has come in 2015 of 20 marks. Ab dekho isme kya kehte hain, Plato's theory of forms kya hai. Plato ki, ab ek cheez main aapko bata dun, जो मैंने आपको बताया है आइडियाज वही फॉर्म है, फॉर्म और आइडियाज में कोई डिफरेंस नहीं है क्योंकि फॉर्म अपने आप में एक आइडिया है। फॉर एग्जांपल, इफ आई शो यू दिस स्केल एंड दिस हैज अ शेप व्हिच मींस द शेप इज इट्स फॉर्म, द शेप इज इट्स फॉर्म बट द स्केल इज नॉट द शेप, द स्केल इज अ थिंग दैट हैज द शेप एंड द शेप इज गिवन बाय the person who has made this and the shape was the idea and that was lying in the mind of that person who has made this scale. Is it clear? So the forms and ideas are same that are in transcendental world according to Plato.
you have to explain this only. Does it entail a kind of essentialism? Yes, ये essentialism को entail करता है, क्योंकि प्लेटो ये कहता है कि जो things हैं वो essentially, जो things हैं वो essentially अपने ideas में participate करती हैं, और जो ideas हैं वो essential हैं. Essential का मतलब होता है कि जो हमेशा रहता है, that is eternal, that has no production and that has no death. Okay, next, comment on. So question number 4, comment on Plato's analogy of the cave and its significance on in his theory of knowledge, 2009, 20 marks. Comment on Plato's analogy of the cave. इसमें आपको प्लेटो की analogy of cave को समझाना है, and its significance in his theory of knowledge. Significance इसका ये है theory of knowledge में कि वो ये बताता है कि real knowledge है क्या. हम जो real knowledge मान लेते हैं empirical world को, that is not the real knowledge, but he tries to explain us that whatever we see is not the real knowledge, that is our belief only based on our sense experience, but the real knowledge is based on that physical experience that we have, the real knowledge which is eternal, and the knowledge we have of this physical world is based on that and the copy of that and participate in that ideas. Is it clear? Chaliye, aaj ki class mein itna hi, and these are the sessions you can see on my website, that is www.darshanias.com. You can watch these videos on my YouTube channel, that is Darshan IAS, and you can also watch and see my live sessions on padhaikaro.com. Thank you. Have a good day. Good luck.